आखिर दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर कौन सा है? ये ना ही कोई शार्क है, ना ही कोई मगरमच्छ, ना ही कोई शेर चीता और ना ही कोई मच्छर है। ये जानवर इतना खतरनाक है जो हजारों सालों से इस धरती पर रह रहा है और खुलेआम किसी भी जानवर को मार देता है। 1963 में इस जानवर को ब्रॉक्स जू नाम के एक चिड़ियाघर में बंद करके रखा गया था, जिसे लोग काफी दूर दूर से देखने आते थे, जो देखने में इतना घातक लगता था कि उस समय पूरी दुनिया में फेमस हो गया था। और फाइनली जब उस खतरनाक जानवर को चिड़िया घर वालों ने दुनिया को दिखाया तो पता चला कि वो कोई जानवर नहीं बल्कि एक मिरर यानी शीशा था, जिसमें लोग खुद को देख रहे थे। यानी हम इंसान इस दुनिया के सबसे खतरनाक जानवर हैं जो इस धरती को नष्ट करने में लगे